नमस्कार, आप देख रहे हैं वन इंडिया 24 लाइव। मैं हूं आपके साथ नौशी। हम आपको दिखाएंगे हर रात की खास और महत्वपूर्ण खबरें। तो चलिए शुरुआत करते हैं कुछ बड़ी खबरों से। इस वक्त की बड़ी खबर गोंडा से आ रही है। इमरजेंसी में सोते रहे डॉक्टर, मरीज भटक रहे। मरीजों को इलाज देने की जिम्मेदारी संभाले डॉक्टर खर्राटे भरते नजर आए। देवी पाटन मंडल का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज अस्पताल अपने ही बेबसी पर रोता हुआ। डॉक्टर साहब ड्यूटी कक्ष में आराम से सोते हुए नजर आए। 24/7 के दावे हवा हवाई साबित होते हुए नजर आए। गोंडा के मेडिकल कॉलेज की व्यवस्थाओं पर उठ रहे सवाल। मरीज इलाज के लिए परेशान, डॉक्टर खर्राटे भरते हुए नजर आए। भर्ती मरीजों को नहीं मिल पा रहा इलाज। मरीज का बुखार बढ़ जाने के बाद नहीं पहुंचे डॉक्टर। कुंभकर्णी नींद में सोते रहे जिम्मेदार डॉक्टर। स्वास्थ्य विभाग के जिम्मेदार अधिकारी पर भी उठ रहे सवाल। रिपोर्टर शिवशंकर शिवागुप्ता। क्या होता है? क्या नाम है भैया आपका? रोहन जसवंत। ये आप सोने का यहाँ पे मतलब आप लोग सैलरी लेते हैं अस्पताल से? किसी के पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है? मतलब प्रॉब्लम है, इंसान यहाँ पे खटखटा रहा है दरवाज़ा, तभी से वो परेशान, आप लोग सोने में बिजी है। ऐसे तो कुछ नहीं है, किसी की प्रॉब्लम किसी